हेलो फ्रेंड्स, मैं अंकित राठौर आपका वेलकम करता हूँ शाहजहाँपुरा वजीज़ में। फ्रेंड्स, ये है मेरा केज और आज का जो टॉपिक है वो है आज का जो टॉपिक है वो है मादी के बच्चों के ऊपर। मादी ने कितने कितने बच्चे दे रखे हैं वो मैं जो हूँ आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए, अब चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। और हाँ, मैं आपको लोगों को बता दूँ, इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी वो मैंने दो मादी जो थी मेरी 3 मंथ की थी, उन्होंने एग्स दे रखे थे, वो मैंने दिखाई थी। अब आज जो मैं दिखा रहा हूँ वो आप लोगों को इसकी वीडियो दिखाता हूँ कि इसने कितने बच्चे दे रखे हैं, कितने कितने बच्चे दे रखे हैं और किस किस कलर के हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए आइए। ये देखिए, ये घुस गई मादी। ये वो मादी है, ये नर है। इस मादी का ये नर है और आप लोगों को मैं दिखाता हूँ इनके बच्चे भी। चलिए देखिए, दिख नहीं रहे हैं, मैं आप लोगों को उतार करके दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनकी हांडी उतार ली है और ये देखिए आप लोग बच्चे। ये हैं दो बच्चे। देखिए, एक जो है एक येलो और वाइट कलर में है और दूसरा जो है वो ब्लू कलर में है। ये देखिए कैसे भाग रहे हैं, ये देखिए। ठीक है, और मैं आप लोगों को दूसरी हांडी की दिखाता हूँ। एक सेकेंड, चलिए अब मैं आप लोगों को दूसरी की दिखाता हूँ। इसमें भी 3 बच्चे हैं। मुझे दिख नहीं रहा था कि जो है कितने बच्चे दिखे कितने नहीं दिखे, क्योंकि जो है मेरा केज जो है थोड़ा बड़ा है और मैं हांडी उतार नहीं सकता हूँ, क्योंकि इसलिए वो हांडी जो है दूर लगी हुई है। ये देखिए, उसका नर आकर के बैठा है। ये देखिए, और ये उसका नर ये है। उसमें भी हाँ 3 बच्चे हैं, हालांकि सब येलो कलर के निकले हैं और जो है इसका भी वाइट और येलो कलर में है। ये नर की तरह है इसमें जो बच्चा है। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। मैं आगे भी ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँगा। लाइक करें, मुझे अच्छा लगेगा, पसंद आएगा मुझे, और भी ऐसे ही आगे मैं वीडियो बनाता रहूँगा। खुशी होगी मुझे कि हाँ आप लोगों ने लाइक करा। चलिए ठीक है फ्रेंड्स, मैं रखता हूँ। ये देखिए, ठीक है, ओके बाय फ्रेंड्स।